इन बत्तखों के जन्म के बाद ही इनके माँ की मौत हो जाती है, जिसके बाद ये बिल्ली इन बच्चों को एक माँ जैसा प्यार देती है, जिसे देखकर आसपास के लोग भी हैरान हो जाते हैं। इन बच्चों को भी लगने लग जाता है बिल्ली ही उनकी माँ है। कुछ समय के बाद बिल्ली भी अपने बच्चों को जन्म देती है, जिसके बावजूद भी ये बिल्ली दोनों बच्चों के बीच कभी फर्क नहीं करती है। आज के समय में ये बत्तख अब बड़े हो गए हैं, ये अभी भी अपने माँ बिल्ली के पीछे पीछे घूमते हैं। इस बिल्ली के लिए एक लाइक तो बनता है, लगे हाथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।